किसी इंसान के चले जाने से दुनिया खत्म नहीं हो जाती, और अगर कोई जाने वाले के नाम का बहाना लेकर अपनी जिंदगी तबाह करता है तो वो अपने प्रेम का ही नहीं बल्कि उसका भी अपमान करता है जो चला गया है। मैं जानती हूँ तुम मेरा अपमान नहीं करोगे। अपना ख्याल रखना, संभाले रखना खुद को। गुड बाय। मोहब्बत का हम है, मिले जितना कम है, ये तो ज़माना